हेलो। एपिसोड 2 ऑफ अमेज़न फाइंड्स में आज है अगारो का इलेक्ट्रिक केटल। ये क्लासी और काफ़ी लाइट वेट है। इसमें डबल लेयर प्रोटेक्शन भी है और ये एक डिटैचेबल कॉर्ड के साथ आता है। इसमें पानी गर्म करना कितना इजी है। पानी डालो, स्विच ऑन करो और हो गया। चाय और कॉफ़ी की तो अब कोई टेंशन नहीं है। मैगी भी 2 मिनट्स में ही बन जाती है। बस पानी, मैगी और मसाला डाल के मिक्स कर दो, बन गई आपकी 2 मिनट्स मैगी नूडल्स। जो भी हॉस्टल में रहता है या फ्रीक्वेंटली ट्रैवल करता है उनके लिए तो ये केटल ना बेस्ट है। मैंने इसमें इंस्टेंट ओट्स भी बनाया और बिल्कुल भी नहीं चिपका। आई वॉज सो सरप्राइज्ड। अगर लिंक चाहिए तो कमेंट करो। बाय।